जी अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद आप खैर से होंगे। आपके साथ एक बार फिर प्राप्ति में है और आज का व्लॉग बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़े मज़े का है। आपको सैर करवाएंगे और जहाँ जिस जगह हम रह रहे हैं आपको बताएंगे कि ये सोसाइटी है, एक सीसल नाम है इसका, और ये रास्ता माल रोड की तरफ जाता है ऊपर। और बड़ा ज़बरदस्त किस्म का व्यू है, बड़ा ज़बरदस्त। आप देख सकते हैं कि बड़ा ही पुरसकून, लोगों का रश नहीं है और बड़ा ही प्यारा जो है वो व्यू दे रहा है ये। और आपके साथ हम जो है वो डिफरेंट एक्टिविटी शेयर करेंगे, किस तरह हमने जो है वो एंजॉय किया, किस तरह हमने जो है उस पूरे जो है वो व्लॉग में हमने जो है वो कहाँ कहाँ पे हम जो है वो गए और कैसे जो है वो हमने इसको एक्सप्लोर किया। आपसे भी रिक्वेस्ट है आप लोग भी जो है वो जाया करें और चीज़ों को एक्सप्लोर किया करें। और मेरा तो ये आपको मशवरा भी है, साथ आपको एक एडवाइस भी है जो मैं देना चाहूँगा कि लाजमी आप लोग एक दफ़ा ज़रूर एक दफ़ा हर सीज़न में सैर को जाएं। हर सीज़न में एक दफ़ा आप ज़रूर जो है वो एक्सप्लोर करें नेचर को। इससे जो है वो काफ़ी जो है वो मेंटली रिलैक्सेशन मिलती है, बंदा मेंटली ग्रोथ करता है, तो काम करने में भी आसानी होती है। तो ढूंढें ऐसी जगह जाएं जहाँ पे सुकून मिले, आपको मेंटली सुकून मिले, थोड़ा सा दूर रहें नॉर्मल चीज़ से, तो इंशाल्लाह काफ़ी आपको देखिएगा, काफ़ी आपको जो है ना वो अच्छा लगेगा। ये देखें वही लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, एक्टिविटी कर रहे हैं अपनी अपनी, तो बड़ा एक अच्छा व्यू है। तो आपके साथ शेयर करते हैं, आए कि किस तरह हमने जो है वो इस सारे को जो है वो एक्सप्लोर किया और हमने किस तरह जो है वो इस सब को, मौसम को, इस सब नेचर को जो है वो चेक किया। चेक कर सकते हैं सुकून कितना है, आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त किस्म का माहौल है, कितना ज़बरदस्त किस्म का यहाँ पे जो है ना एनवायरनमेंट है। कोई टेंशन नहीं है, किच नहीं है, सूरज भी निकला हुआ है हल्का सा, पीछे वो पहाड़ देख रहे हैं आप, और यहाँ पे ये ग्रीनरी देखें आप, माशाल्लाह कितनी ज़बरदस्त किस्म की ग्रीनरी है। ओहो हो क्या बात है, मज़ेदार मौसम। आए आपके साथ मज़ीद जो है वो डिस्कस करते हैं और उसमें हम जारी है। और आज का बड़ा मज़े का मौसम है और बड़ा जो वेदर बड़ा मज़े का है। और जब हम इस पॉइंट पे हैं, बंदर पॉइंट कहते हैं इसको, ये देखें बच्चे जो है वो मंकी के साथ एक जो है वो लगे हुए हैं, तो बड़े एक ज़बरदस्त था, बड़े ना बड़े एक तेज़ है और बड़े ये होशियार है, इनसे बड़ा बच के रहना पड़ता है, चीज़ छीन लेते हैं ये। लेकिन इस वक्त तो बड़े रेस्ट मोड में है ये, और देखें लोग इनको सिट्टा दे रहे हैं, वो सिट्टे वाला है दूर, वहाँ से सिटी लेते हैं और सिटी लेके इनको दिया जाता है। देखें काफ़ी, भाई मेरे पास नहीं आया भाई, ये देखें इनको बड़े वो एक बड़ी ख़ास इनकी, वो देखिए ऊपर से नीचे आ रहा है एक ये देखें बड़ा व्यू है एक, आप देख सकते हैं किस तरह वो एक बड़े तेज है ये एक। ऊपर से भी आते हैं, ऊपर दरख्तों में भी है ये, वो देखें वो नीचे देखें, वो देखें किस तरह एक्टिव खड़ा हुआ है, वो पीछे छुप गया है। ये देखें ये इस बड़े इंजॉय ले रहे हैं ये। देख सकते हैं कि मैं इसको मजीद जूम कर रहा हूँ, ये देखिए जरा किस तरह ये बैठे हुए हैं, वो पीछे देखें आप, माशाल्लाह बिग साइज। वो देखिए उसका बच्चा भी साथ, ये देखें आ रहा है इधर, समझ रहा मेरे पास सिट्टा, लेकिन नहीं भाई सिट्टा नहीं है मेरे पास, प्लीज़ दूर रहो प्लीज़। फैमिली है इनकी, देखें आप ज़रा, बड़ा अच्छा व्यू है, बड़ा नेचुरल व्यू है, ये देखें ज़रा बिग साइज, बिल्कुल एक्टिव, बिल्कुल पास। जी तो दिखाने का मकसद ये था, अभी तो सफ़र और व्लॉग चलते रहेगा, दिखाने का और बताने का मकसद ये था कि ये भी एक सदक़े की किस्म है कि आप रुकें और इनको को सिट्टे वगैरह को चीज़ खाने को दें, लेकिन हेल्दी हो, नेचुरल हो। और बाकी ठीक है, बाकी आपको एक व्यू दिखाते हैं, आप उसको चेक करें कैसा व्यू है सारा, बड़ा नाइस ब्यूटीफुल व्यू है। तो इस मौसम में भी, इस जगह में भी आइसक्रीम वाले देखे हैं, ये भी एक जो है ना वो नेचुरल एक कह लें आप, एक बड़ा ज़बरदस्त एनवायरनमेंट है, माहौल है कि आइसक्रीम वाले भी इस मौसम पे इस जगह पे हैं। वह लोगों के देखें आप, जो लोगों का कह लें आप डिमांड्स हैं उन्होंने पूरी
चॉकलेट पाउडर का कैडबरी, और उसके बाद दोबारा है वो इसी क्रीम है। मेरा नाम अब्दुल्ला। नहीं जी भाई ने जो जी नाम मेरा पूछा, पता नहीं क्या को डिज़ाइन बना, ये ले जी। ओहो हो जी, ए बना दिया है। ओहो हो क्या बात है, लो जी क्या बात। आप कोशिश किया करें कि बजाय बड़े बड़े ब्रांड से पीने के इनको फोके दिया करें, इस तरह सर्किट भी चलता है, निज़ाम भी चलता है और मुल्क भी तरक्की करता है। जी भाई, ओके।